ड्राई कफ में आप टेस्क्यू डीएक्स लिक्विड का यूज कर सकते हैं। इसमें जो ड्रग कंटेंट होता है वो डेक्स्ट्रोमेथोर्फन और क्लोरफेनारामाइन मेलिएट और फिनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड इसमें रहता है। इसमें जो डेक्स्ट्रोमेथोर्फन है वो बहुत अच्छा इफेक्ट शो करता है अगर आपको ड्राई कफ है, सूखी खांसी है। साथ ही जो क्लोरफेनारामाइन मेलिएट है और फिनाइलफ्राइन जो है वो बहुत अच्छा इफेक्ट शो करता है अगर आपको एलर्जिक राइनाइटिस है, आपको अगर ईचिंग है थ्रोट में या कानों में ईचिंग चलती है, बहुत ज़्यादा रनी नोज है, स्टफी नोज है, आंखों से अगर पानी आता है, नाक से ऑल टाइम रनी नोज रहता है, तो आप टेस्क्यू डीएक्स को 5 ml दिन में 3 से 4 बार ले सकते हैं। इससे बहुत जल्दी जो आपका कॉमन कोल्ड है या कफ है, मेनली जो ड्राई कफ है, वो बहुत जल्दी ठीक होता है। और इसका जो एमआरपी है वो सिर्फ 105 रुपीज़ है।